बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। आज हमने बात करनी है कि असले की मरम्मत या तब्दीली की सूरत में क्या हमें फोरेंसिक रिपोर्ट जमा करवानी होती है या नहीं करवानी होती है। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाली नई वीडियोस और इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। आमतौर पर फोरेंसिक रिपोर्ट जब हम असला लाइसेंस लेते हैं और उस पर वेपन चढ़ाते हैं तो हम अपने असले की फायर करते हैं दो तीन उसको, उसके बाद उसकी फोरेंसिक होती है और फोरेंसिक होने के बाद रिपोर्ट जो है वो आपके कॉपी वाले लाइसेंस पर पहले चढ़ाई जाती थी। अब जो है वो जो कार्ड वाला लाइसेंस है उस पर वो असला लाइसेंस पर चढ़ा दी जाती है। उसके बाद तकरीबन आपको किसी किस्म का कोई भी जगह पर अगर आप फायर करते हैं तो प्रूफ देने की जरूरत नहीं होती। आप कहते हैं जी मेरे फोरेंसिक हुई, आप चेक कर लें, तो उसमें बड़ा इजी होता है कि अगर आपको कोई इल्ज़ाम हो तो आप अपना वेपन दिखाकर उस इल्ज़ाम से, उस गोली के इल्ज़ाम से बच जाते हैं। मतलब किसी जगह पर अगर कत्ल हुआ है तो अगर या किसी जगह पर कोई मर्डर हुआ है या फायरिंग हुई है तो वो कहते हैं जी आप अपना असला लाइसेंस दिखाएं, तो अब उस पर आपको असला लाइसेंस पे जो भी फोरेंसिक हुई है उस हिसाब से वो आप मिला के देखेंगे। अगर आपकी गोली ना हुई वेपन की तो आप बच जाएंगे। इसमें अक्सर अगर आपका वेपन ख़राब हो जाता है, मतलब वो वेपन गोली नहीं चला रहा या कोई मसला आ गया ऐसा, तो 90% चांसेस ये होते हैं कि आप उसकी फोरेंसिक ना करवाएं तो गुजारा हो जाता है। जब आपके वेपन की नाली चेंज हो, जिसको बोर कहते हैं, बोर का साइज जो होता है आमतौर पर जो उसकी नाली के यहाँ बाहर जो नजर आ रही है इसके अंदर एक नाली होती है जिससे गोली गुजरती है, वो नाली उसको बोर कहते हैं। मतलब उसका डायामीटर जो है अगर वो चेंज हो, मेन जो है वो आपकी नाली चेंज हो जाए, तब आपने जो है वो इसकी फोरेंसिक करवानी है। मोस्टली दुकानदार हजरात भी करवा देते हैं। अगर आपने उसका जो है वो बोर चेंज किया है, मतलब उसकी जो नाली है वो चेंज हो गई है, या आपने कोई ऐसी उसमें चेंजेस की है कि उसकी लुक ही बदल गई और वो नाली में कुछ डैमेज आ गए हैं या उसको रिपेयर किया है, तो फिर आपको करवाना लाजम है। अगर बाहर से किसी कोई और हिस्सा जो है वो डैमेज हुआ था, मतलब गोली नहीं निकल रही थी, वो आपने सही करवाया, स्प्रिंग नया डल गया या कोई और ऐसी चीज नहीं डल गई, तो उससे आपको जरूरत नहीं है कि आप दोबारा करवाएं उसकी FSL। मगर अगर आपने वेपन चेंज किया है, मतलब आप कहते हैं जी वेपन हमारा नकारा हो गया है, आप दुकानदार को देके नया वेपन खरीदते हैं, तो नया वेपन खरीदने के बाद आपको लाजमी तौर पर उसकी फोरेंसिक करवानी चाहिए, क्योंकि FSL के बगैर अगर आप वेपन रखते हैं और वो किसी उससे कोई नुकसान हो जाता है या कोई मसला आ जाता है तो आप पर इल्ज़ाम भी आ सकता है। तो अगर यहाँ वो वेपन किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में यूज़ हुआ हो तब भी आपके लिए नुकसान है। तो बेहतर ये है कि जब भी आप वेपन लें तो उसको फौरी तौर पर उसका FSL करवाएं, फोरेंसिक करवाएं, उसके बाद जो है उसकी रिपोर्ट तैयार करवाएं। करवाने के बाद अपने जो आपके पास लाइसेंस है उस पर चढ़ा दें ताकि आप आने वाली जो मुश्किलात है उससे बच सकें। आज के लिए इतना ही। अगर इस हवाले से आपका कोई क्वेश्चन है या आप कोई और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं या हमें कोई इन्फॉर्मेशन पहुंचाना चाहते हैं, अगर आपको इस हवाले से कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप हमें व्हाट्सएप पर राब्ता कर सकते हैं या आप कमेंट कर सकते हैं, हम आंसर जरूर देंगे। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।